हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रियलमी फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, इसे सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और अब यहाँ वॉल्यूम पर आ जाना है। देखिए, अगर वॉल्यूम इस तरह से कम रहेगा या फिर बंद रहेगा तो इस वॉल्यूम को पूरा फुल कर देना है। तो देखिए, फुल करने के बाद अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो ठीक हो जाएगी। इतना करने के बाद आप चेक कर लेना। अगर प्रॉब्लम फिर भी सही नहीं होगी तो फिर बैक आना है होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन का जो पावर बटन है, जिस बटन से फ़ोन को लॉक करते हैं, इस बटन को कुछ समय तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, तो रीस्टार्ट पर क्लिक करके यहाँ से फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। तो देखिए, जब फ़ोन रीस्टार्ट होगा तो फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा और फ़ोन के सेटिंग में जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो ठीक हो जाएगा। और इतना करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड आने लगेगा। तो इस तरह से भी ठीक कर सकते हैं। इतना करने के बाद मोबाइल का इंटरनेट चालू कर लेना है और फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब चेक करना है फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट। अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहेगा तो फ़ोन के सेटिंग से कर लेना। अगर सॉफ्टवेयर अपडेट करके रखते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरह से भी आपका ठीक हो जाएगा। तो देखिए, उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।